2000 रुपये तक बचा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका शटर है कवर, इसको ओपन कर लेना है। ये आराम से ओपन हो जाता है। ऐसा ओपन हो जाएगा। इसके बाद ये देखो यहाँ पे कितनी डस्ट है एसी की, इसमें ये सारी डस्ट है। ये सारी सर्विसिंग में इसको साफ करना है। नेक्स्ट इसके ये यहाँ पे स्क्रू दिए होते हैं। यहाँ पे हमने कुछ स्क्रू पहले ही खोल दिए हैं ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, और आप भी पेचकस लेके आराम से इसको स्क्रू को ओपन कर सकते हो। पहले तो इनको खोल दिया जाए आराम से, और इनको यहाँ पे क्लिप दिया हुआ है और आराम के साथ इनको ओपन कर लेना है।